हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। HVAC टेक्नीशियन पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। कूल पॉइंट LLC कंपनी की तरफ से वैकेंसीज हैं। 2500 से 3000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी एंड टोटल 2 पदों पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। सो 3 से 5 साल का एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। शारजा आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। UAE में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। एनी जेंडर मेल एंड फीमेल बोथ कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड इंडिया और नेपाल नेशनलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो बात कर लें हम जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो HVAC टेक्नीशियन पद के लिए 2 पदों पर ओपनिंग्स रखी गई हैं। इंडियंस और नेपाली कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। 2500 से 3000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी। फ्री अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन एंड वीजा आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट HR बटन पर क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के HR से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई जरूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।